नमस्कार दोस्तों, बोमिनो ट्रेडर 7 में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं फॉर्ड इक्वेटर के बारे में। कार निर्माता कंपनी फॉर्ड के लाइनअप में नई फॉर्ड इक्वेटर एसयूवी कंपनी की मौजूदा फॉर्ड एंडेवर के ऊपर लॉन्च की जाएगी। दोस्तों, आपको बता दें कि फॉर्ड एंडेवर को नए लुक और नए डिज़ाइन के साथ भी फॉर्ड इक्वेटर के रूप में इंडियन मार्केट में लाया जा सकता है। कंपनी इस कार को वॉक्सवैगन टिगुआन, ऑल स्पेस, hyundai पैलिसेड्स और जीप कमांडर को पसंद करने वाले के लिए बाजार में उतारने वाली है। नई फॉर्ड इक्वेटर एसयूवी को 6 सीटर और 7 सीटर कॉन्फ़िगरेशन के साथ पेश किया जाएगा। हाल ही में इस कार का एक आधिकारिक टीवीसी सामने आया है, जिसमें इस कार के सभी फीचर्स, डिज़ाइन, लुक्स और अन्य सभी चीज़ों के बारे में बताया गया है। तो चलिए दोस्तों, जानते हैं इस वीडियो में फॉर्ड इक्वेटर की एक्सपेक्टेड लॉन्च डेट, प्राइस, इंटीरियर, एक्सटीरियर, फीचर्स, डायमेंशन सभी के बारे में। तो दोस्तों, इस वीडियो के अंत तक बने रहे। दोस्तों, पहले तो इस वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। बेल आइकन पर क्लिक कीजिएगा, जिससे हमारी ओर से आने वाली सभी ऑटोमोबाइल अपडेट्स आपको मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों, शुरुआत करते हैं फॉर्ड इक्वेटर के एक्सटीरियर से। इसके डिज़ाइन की बात करें तो इसमें क्रोम इंसर्ट के साथ यू आकार का ब्लैक ग्रिल, स्लीक एलईडी हेडलैम्प क्लस्टर, बूमरैंग आकार के एलईडी डीआरएल्स, ट्राई बीम हेडलैम्प, नीचे सेंट्रल में एयर इनटेक, सामने और पीछे स्किड प्लेट, ड्यूल एग्जॉस्ट पाइप और क्रोम विंडो लाइनअप दी गई है। इसके साथ ही अपराइट बूट और एलईडी टेल लैंप दिया गया है। तो चलिए दोस्तों, अब हम बात करते हैं फॉर्ड इक्वेटर के डायमेंशन के बारे में। इस एसयूवी के आकार की बात करें तो कंपनी ने इसकी लंबाई 4.9 मीटर, चौड़ाई में 1.93 मीटर और ऊंचाई में 1.75 मीटर रखा गया है। फॉर्ड इक्वेटर के आकार की कंपेयर करें तो भारत में फॉर्ड एंडेवर से बड़ी है, लेकिन एक्सप्लोरर से थोड़ी छोटी है। तो चलिए दोस्तों, अब हम बात करते हैं फॉर्ड इक्वेटर के इंटीरियर के बारे में। फॉर्ड इक्वेटर के इंटीरियर की बात करें तो फॉर्ड ने इंटीरियर का काफी ध्यान रखा हुआ है। इसके अंदर आपको प्रीमियम क्वालिटी के लेदर सीट्स, सॉफ्ट ड्यूल टोन डैशबोर्ड और इस कार में आपको दो 12.3 इंच के डिस्प्ले मिलेंगे, जिसमें से एक टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम और दूसरा डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर होगा। टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम आपको एप्पल कारप्ले और एंड्रॉइड ऑटो से लैस मिलेगा। इसके अलावा फॉर्ड ने इंटीरियर में ड्यूल टोन थीम, अप मार्केट वुडन ट्रिप, ड्यूल पेन सनरूफ, सेकंड रो के लिए अलग आर्मरेस्ट, डेस्क स्टिचिंग, लेदर सीट अपहोल्स्ट्री, मल्टी फंक्शन स्टीयरिंग व्हील्स, लार्ज डोर पॉकेट, हैंड्स फ्री बूट ओपनिंग, सीट्स विद हेडरेस्ट, रिक्लाइन रियर सीट्स, 8 स्पीकर विद म्यूजिक सिस्टम, एक्टिव पार्किंग असिस्ट, हीट रिजेक्शन ग्लासेस, क्रूज कंट्रोल और 6 एयरबैग्स जैसे शानदार फीचर्स इस कार में आपको मिल जाएंगे। तो चलिए दोस्तों, अब हम बात करते हैं फॉर्ड इक्वेटर में मिलने वाले इंजन की। फॉर्ड इक्वेटर के इंजन विकल्प की बात करें तो इसमें आपको 2 लीटर का टर्बो पेट्रोल इंजन इकोबूस्ट तकनीक के साथ दिया जाएगा, जो 221 bhp की अधिकतम पावर और 360 न्यूटन मीटर का टॉर्क प्रदान करता है। इसमें आपको 6 स्पीड ड्यूल क्लच ऑटोमेटिक गियरबॉक्स दिया जाएगा। जानकारी के अनुसार कंपनी फॉर्ड इक्वेटर को फ्रंट व्हील ड्राइव और ऑल व्हील ड्राइव सिस्टम के साथ पेश करेगी, जिसे ग्राहक अपनी पसंद के अनुसार चुन सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, अब हम बात करते हैं फॉर्ड इक्वेटर की एक्सपेक्टेड लॉन्च डेट और प्राइस के बारे में। फॉर्ड इक्वेटर को फिलहाल चाइनीज मार्केट के लिए ही तैयार किया गया है। फॉर्ड ने इसको आधिकारिक तौर पर इंडियन मार्केट में लाने की कोई घोषणा नहीं की है। पर दोस्तों, क्या यह कार इंडियन मार्केट में लॉन्च की जाए तो आप लेना पसंद करेंगे? इसकी एक्सपेक्टेड प्राइस क्या रखी जानी चाहिए, मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएगा। दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही। इस वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। बेल आइकन पर क्लिक कीजिएगा, जिससे हमारी ओर से आने वाली सभी ऑटोमोबाइल अपडेट्स आपको मिलती रहे। दोस्तों, थैंक यू अंत तक देखने के लिए।